नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो यस म्यूकोलाइट सिरप का रिव्यू। यस म्यूकोलाइट सिरप खांसी के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये बहुत फेमस है। ये फेमस है अपने गुणों के कारण। बलगम वाली खांसी की स्पेशल दवा है। ये बेस्ट कफ एक्सपेक्टोरेंट है। ये डॉक्टर रेड्डीज का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। 60 ml की बोतल में आता है। बोतल आकर्षक है, इजी टू यूज़ और इजी टू ट्रैवल है। यह आकर्षक क्विनोलिन येलो कलर की सिरप है। टेस्ट और फ्लेवर दोनों एक्सीलेंट है। ये सिरप बिल्कुल भी नॉसियन नहीं है, बीटर नहीं है, इजी टू यूज़ और इजी टू ट्रैवल है। दोस्तों ये लोगो देखिए यहाँ पे और ये क्या पे, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल यस म्यूकोलाइट सिरप खरीदा है। ये बेस्ट कप एक्सपेक्टोरेंट है। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। देखते हैं इसका कंपोजिशन। दोस्तों इसमें है टर्बुटालिन जो कि ब्रोंकोडायलेटर है, एम्ब्रोक्सोल म्यूकोलाइटिक है, गुआफेनिसिन बेस्ट कप एक्सपेक्टोरेंट है, मेंथोल कूलिंग इफेक्ट के लिए जाना जाता है, सोर थ्रोट से राहत देता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो ये प्रोडक्टिव कफ, बलगम वाली खांसी, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का कफ, स्मोकिंग की वजह से आने वाला कफ के इलाज की बेहतरीन दवा है। दोस्तों देखते हैं इसकी मात्रा सुनने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। दोस्तों वह एक्सप्रेशन में इसे 10 ml दिन में से 3 या 4 बार देना है और बच्चों में 5 ml डॉक्टर की सलाह से देना है। दोस्तों कफ की वजह से आने वाली चेस्ट कंजेशन से तुरंत राहत देने में कारगर है। बच्चे और बड़े इसे बहुत पसंद करते हैं। टेस्ट एक्सीलेंट है, फ्लेवर लाजवाब है। बलगम जल्दी से बाहर निकलने में कारगर है। बलगम की वजह से होने वाली सिरदर्द या मतली दूर करता है, इसीलिए बलगम को चेस्ट में जमने ना दे। ये चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।